طرز ہے. با ادب با ملاحظہ ہوشیار دابر ببول پریزنٹس کامیڈی سرکس کے تانسین تشریف لا رہے ہیں. میں سومیا اس ہنسی کی محفل میں آپ سب کا استقبال کرتی ہوں اور ہر خاص و عام کو یہ خبر کرتی ہوں کہ آج کا ایپیسوڈ ہے مائتھولوجیکل ہسٹوریکل اسپیشل, جس میں ہم لا رہے ہیں داستان ہنسی لوک کی. لیکن سب سے پہلے ہم اپنے دو مہا ججز کا سواگت کریں گے. ٹھہاکا نگری کی مہارانی ارچنا پورن سنگھ اور سنگیت پور کے چشم چراغ مہاراجا دلر مہدی. ان دونوں کے علاوہ آج ہمارے شو کو چار چاند لگانے آئے ہیں کامیڈی کنگ ونے پاٹھک. تو زوردار تالیوں سے سواگت کیجیے ان کا. جی بھائی صاحبوں اور سریندر جی کی بہنوں, کیوں ارچنا جی نمستے جی. نمستے جی. ستریکال. ستریکال. پہچان تو نہیں رہوں گے آپ. اجی اس دلی والے کی دلی تمنا تھی آپ سے ملنے کی. بائی گاڈ کتنے سالوں سے. آپ کو یاد نہیں ہوگا, بہت پرانی بات ہے, ایک بار آپ اتنی زور سے ہنسی تھی, بائی گاڈ اتنی زور سے ہنسی تھی, پتہ نہیں کس کی میت تھی لیکن بہت زور سے ہنسی تھی آپ. اور جیسی آپ ہنسی نا قبر کے سارے مردے نا سر نکال نکال کے دیکھ رہے تھے کہ وہ مصیبت پہلے تو نہیں آ گئی. اور دلیر پا جی ست سری اکال جی. ست سری اکال جی. آپ کے نام کی تو کئی پارٹیاں گائی جی ہم نے. یہ کہہ کہہ کہ میں اور دلیر ایک ہی کلاس میں پڑھتے تھے. انہیں پتہ ہی نہیں تھا نا کہ دلیر جی کبھی کالج گئے ہی نہیں ہیں. ہاں اب لیکن یہ تو کچھ اچھا دکھ رہا بھائی. سریندر جی کی بہن جی ادھر آ جائیے. لمبی بھی آپ بہت ہیں. تھینک یو. لگتا ہے کافی ہیل پہنی ہے آپ نے. جی نہیں میری ہائٹ بھی بہت اچھی ہے. ارے ارے کیا بدتمیزی. میں آپ کی کچھ نہیں دیکھ رہا تھا, میں تو یہ پوچھ رہا تھا یہ لہنگا پہنا ہے آپ نے, یہ ٹسر سلک ہے کیا؟ ٹسر سلک کے نیٹ ہے کمال. نیٹ ہے؟ اور یہ نیٹ کے تو آر پار سب کچھ دکھتا ہے, یہاں تو کچھ نظر نہیں آ رہا ہے. ابھی پتہ ہے میری کیا مرضی ہے؟ کیا کان میں بتاؤں؟ میرے ساتھ دلی چلیں گی. میں نہیں جاؤں گی آپ کے ساتھ. دیکھا کیسے اچھل کے چلی گئی آپ ادھر. ارے جائیں گی نہیں تو اٹھا کے لے کے جاؤں گا میں آپ کو. جی بالکل اٹھا کے لے کے جاؤ گے اپنی بوا کو ہے. ایک تو کلر بھی ایسا پہنا جس کو دیکھ کے سانڈ کو بھی غصہ آ جائے. جی میں تو پھر ایک کیا ہو رہا ہے کون تم؟ اس کلر کو دیکھ کے کیوں غصہ کر رہے ہیں انسپکٹر صاحب؟ میں تو ایک ادنا سا کلاکار ہوں, ایکٹر ہوں جی میں. ادنے سے کلاکار کیا ہے, تم کیا کرتے ہو, نام کیا ہے تمہارا؟ جی مائی نیم از ونے پاٹھک جی. کام کیا کرتے ہو جی؟ میں نے بتایا میں فلم ایکٹر ہوں جی. وہ تو ٹھیک ہے, کام کیا کرتے ہو؟ کیا کرنے آئے ادھر؟ جی میں اپنی فلم کا پروموشن کرنے آیا ہوں جی. چلو دلی. دلی چلو, پہلے یہ بتاؤ کون سی فلم ہے جی؟ فلم کا نام ہی بتا رہا ہوں جی, چلو دلی. فلم کا نام ہے چلو دلی؟ جی ہاں. ویری نائس یار. یہ فلم کی ہیروئن کون ہے؟ لارا دتا ہے جی. ویری نائس یار. جی جی خوش کر دیا تم نے تو. ہاں میں بھی خوش ہو جاتا. لارا دتا دا بیوٹیفل کوئین ہے. اتنی خوبصورت لڑکی ہیروئن تو دلی اتنی گرمی میں کوئی جا رہے ہو؟ کہیں منالی کا پروگرام بناؤ, خرچہ ورچہ ہم دے دیں گے. تمہارا چلان بنے گا بھائی, چلان کٹے گا تمہارا. دیکھیے انسپکٹر صاحب آپ تو ناراض ہو رہے ہیں, آپ سمجھ نہیں رہے. آپ ایک کام کیجیے, آپ جی لے دے کے یہیں پہ بات ختم کر دیتے ہیں. پانچ روپے جی. اس کو رکھو, میں سرسوں کا تیل لے کے آتا ہوں ڈب میں, اس میں ڈالنا, بھگوان شنی خوش بھی ہوں گے. اور شکروار کو تمہارا یہ کیا کر رہے ہو؟ آپ سمجھ نہیں رہے, وہ تو شگن کے لیے تھا, ساتھ میں سنیما کے دو ٹکٹ بھی لایا ہوں میں. دو ٹکٹ؟ جی دو. ایک تو میرا ہو گیا, دوسرا مطلب کہ مطلب لارا دتا. جی ہاں آپ کے ساتھ فلم دیکھنے والی. لارا دتا میرے ساتھ جائے گی جی. تمہاری فلم کو ہٹ ہونے سے کون روک سکتا ہے؟ بجا تالی. یہ ہنسی کی اس خوشگوار محفل کو آگے بڑھاتے ہیں اور شروع کرتے ہیں آج کا شو. سچا سکھ سچی خوشی کے لیے لوگ کیا کیا نہیں کرتے. اب یہ دیکھیے یہ بھکت آ پہنچے ہیں بابا جوکانند کے پاس.
तो देखते हैं बाबा के दरबार में इन्हें क्या हासिल होता है। प्लीज वेलकम सुदेश लहरी एज बाबा जोकानंद, कृष्णा एज वेरियस कैरेक्टर्स एंड हार्डकोर एज द शिष्या। भाइयों और बहन के टकों, आज जो हमारे बीच बाबा आए हैंगे, छी छी छी, 2011 जोकानंद महाराज जी हैंगे। बाबा जो है ये छोटे मोटे बाबा नहीं है। यहाँ क्या देख रहे बे? बाबा ने बहुत समाधि ली है, बहुत तपस्या की है, अब हमारे बाबा हमें अब हमारे बाबा हमें हवा में उड़ के दिखाएंगे। बाबा उड़िए। शांत हो जाइए। हाँ बाबा, हम पिछली बार एक बार उड़े थे तो इन्होंने शो से निकाल दिया था। अब बहुत समझदार हो गए। वेरी गुड। अच्छा बाबा, वो देखिए बाबा, विनय पाठक आए हैं बाबा। कहाँ हैं? अरे वहां पर हैं बाबा, वो देखिए वहां पर। यही तो मैं कह रहा हूँ, देखो आज कहाँ है वो इंसान जिसने मेहनत करके ये मुकाम पाया। तालियां बाबा के लिए। बाबा विनय पाठक यहाँ अपना पिक्चर का प्रमोशन करने आए हैंगे, इन्हें आशीर्वाद दो बाबा। एक दिन तुम बहुत बड़े सुपरस्टार ही नहीं बल्कि डुपरस्टार बनोगे। जोरदार तालियां। ये तो सब बाबा लोग कहते हैं कि बहुत बड़ा स्टार बनेगा या जो कुछ भी होगा, लेकिन हमारे बाबा डेट और टाइम भी बताते हैं। जरा डेट और टाइम बताइए बाबा। बस इसी शनिवार 9 बजे, बस एक बार ये एपिसोड टीवी पे आ जाए, फेमस हो जाओगे। कौन सी फिल्म का प्रमोशन करने आए हैं? चलो दिल्ली। तुम चले जाओ, मैं तो बिजनेस क्लास में जाता हूँ। क्या बकवास कर रहे हैं बाबा? बाबा मैं आपके खाने का प्रबंध करता हूँ, तब तक आप अपनी शिष्य को एंजॉय करिए, है ना। बोलिए जोकानंद महाराज की माँ की। बाबा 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 भड़कने की कोई जरूरत नहीं है, अगर आपके बाप का मुझे पता होता तो उसकी भी जय जयकार करवाता मैं, है ना। तुम भी बीच में कुछ ना कुछ बोलती रहा करो। जय बाबा जय। हाँ। उससे लोगों को लगेगा कि तुम्हें भी पेमेंट मिलती है। बिल्कुल सही बात है, मैं आपके भोजन का प्रबंध करता हूँ। बोलिए जोकानंद महाराज की माँ की जय। बड़ी उदास बैठी हो पुत्री डार्लिंग। क्या आज फिर किसी ने नहीं छेड़ा? बाबा क्यों हर बात में हम हमेशा कॉमेडी करते हो? क्या करूं, मेरा मेन धंधा तो यही है बाबा, तो मैं सिर्फ एक एक्ट के लिए बना। एक बात बताइए, आप इस उम्र में भी इतने हैंडसम कैसे हैं? परहेज, ये जो कुछ भी मांस मछली मीट अंडा चिकन ये सब मैं लेता हूं। हाँ लेकिन एक्सरसाइज नहीं करते। हमारे पास बहुत भगतजन आते हैं, बहुत कुछ पूछते हैं। थोड़ा म्यूजिक बजा दो। गॉड, अर्चना पूरन सिंह, अरे मेरे को छुटना पड़ेगा। इधर आओ पुत्र। हाँ हाँ बाबा, पायलागू बाबा। कौन हो तुम सब? सब बाबा मैं एक ही हूं। तो फिर ये नैनो गाड़ी क्यों फंसा रखी है? तुम्हें तकलीफ क्या है, तुम्हें दुख क्या है बेटा?
मुझे इस बात का दुख है बाबा कि मेरी जिंदगी में कोई दुख नहीं है। मैं बहुत सुखी हूँ बाबा। अभी पिछले हफ्ते धारावी में 1,00,000 रुपए का फ्लैट खरीदा, साला 5 करोड़ का हो गया। साला एक लड़की पटाने जाओ 10-10 लड़कियां पड़ जाती हैं बाबा। अरे बहुत सुख है, मेरे को दुख दो दो बाबा। बेटा 10-10 लड़कियां आती हैं तो एक लड़की हमारे सुरेंद्र को दे दो, पुण्य का काम होगा। अबे बाबा परसों इसको लड़की दी थी मैंने, उसको होटल लेकर गया। लड़की होटल में जाके ना बेड पे बाहें फैला कर लेट गई। कहती है तू समझे? तो कहता है हाँ समझ गया कि आज तुम्हें अकेले सोना है। बाबा हाँ पुत्र मुझे दुख दो बाबा, दुख दो। दुख चाहिए तुम्हें? हाँ बाबा। तो एक नंबर नोट करो। हाँ जी 9812345। अच्छा। और 9812345। अच्छा ये एक नंबर दो दो बार क्यों दे रहे ले हो? जिस व्यक्ति का ये नंबर है वो पहली कॉल नहीं उठाता। किसका नंबर है ये? इस प्रोग्राम के प्रोड्यूसर विपुल शाह का। चले तेरी माँ का साकी नाका। चले तेरे को दुख देने को बोला था, साला मुझ पे दुश्मनी निकाल रहा, इतना दुख नहीं चाहिए बाबा, हट। तेरी बाबा, बाबा आप ठीक हो ना? मेरा कच्चा ठीक करूं? बाबा संभाल के बैठो बाबा। आज वक्त कितना बदल गया है, एक सीनियर कलाकार को नए कलाकार उठा रहे हैं तालियां। बाबा मैंने सुना है कि आपको सबके दिल की बात पता है। मैं सबके दिल की बात बता सकता हूं, लेकिन आज मैं सिर्फ दलेर मेहंदी जी के दिल की बात बताऊंगा, क्योंकि राइटर ने सिर्फ आपके लिए लिखा है। आज दलेर जी भी सामने हैं और तुम भी सामने, आमने सामने है तो बात खुल के होगी। दलेर जी दिल से प्यार करते हैं लारा को। लारा क्यों? लारा तो आई भी नहीं। अगर वो आ जाती मेहंदी साहब उस पे एक ऐसी गजल बनाते। गड्डी तेना चढ़ दी, गडीरे तेना चढ़ दी, छड़ियां दे टट्टू ते टप चढ़ दी, बोलो लारा लारा। वाह वाह लारा लारा। अब हम समाधि में जाएंगे। अगर किसी ने हमारी समाधि तोड़ी, अर्चना तुम तोड़ सकती हो, सबसे तगड़ी तुम हो। अगर तुम हंसी तो हमारी समाधि टूट जाएगी। हंसना नहीं। ओ माया माया। ओ सेक्सी लेडी ऑन द फ्लोर। हे गणपत दारूला। ए क्या कर रही है? बाबा तपस्या ले रहे हैं। मैं इसकी तपस्या भंग करने आई हूँ। क्यों? क्यों? मैं बाबा से बदला लेना चाहती हूँ, समझी? लेकिन बाबा बहुत गरीब है, इनके पास देने के लिए कुछ नहीं है। इनके पास देने के लिए कुछ नहीं है। अगर मैं तुझे बता दूँ ना इन्होंने मुझे क्या दिया है, तो तू यहाँ खड़े खड़े अभी बुआ बन जाएगी, समझी? बुआ? मैं बाबा को नहीं छोड़ूंगी। नहीं नहीं तुम प्लीज इनको कुछ मत मैं बोलो। इसके आज कुलाड़ी से मार डालूंगी। नहीं नहीं बाबा को छोड़ दो। नहीं छोड़ूंगी मैं बाबा को। बाबा को छोड़ दो। उठ पापी कमीने। रहने करो। हट। मेरे पेट में जो जोकानंद पड़ रहा है उसका क्या? तुम भी प्रेग्नेंट हो? तो देखो अब हमने संन्यास ले लिया है, पुरानी बातें भूल जाओ और आओ हम दोनों गले मिलके एक दूसरे को भाई बहन मान लेते हैं। हट तेरी भाई बहन साले। साले प्रेग्नेंट करके भाई बहन बना रहा है कुत्ता तेरी तो। एक मिनट एक मिनट, तुम क्या समझती हो अब हम बाबा बन गए हैं तुम्हारी बदनामी थोड़ी करेंगे, हम कहेंगे कि हमारा भांजा है। साले अरे ये सुनने से पहले मैंने अपना एंड क्यों नहीं कर दिया? तुम फिक्र मत करो,
हम भी बाबा, इधर भी बाबा पैदा होंगे, इधर भी बाबा पैदा होंगे, फिर दुनिया में बाबा ही बाबा होंगे, फिर और लूटमार होगी और तुम जैसे लोगी हम जैसे पखंडियों के चक्रों में फंसेंगे। शर्म करो, शर्म करो। अबे खत्म कर स्क्रिप्ट सारे। अच्छा अर्चना जी, कैसी लगी ये जोकानंद की प्रवचन? ये जोकानंद जी तो पहले भी आए हुए हैं स्टेज पर, बहुत मजा लगा है। कृष्णा एज यूजुअल इन योर सुमो का अवतार आल्सो कमाल का वो था। आई वोंट से इट्स वन ऑफ योर बेस्ट एक्ट्स बिकॉज हमने आपको बहुत ही अनोखे और अजूबे और कमाल के अंदाजों में देखा हुआ है, बट इट वॉज स्टिल अ वेरी स्वीट एक्ट, वेरी नाइस। थैंक यू। दिलीप पाल जी, आपको कैसा लगा? ओ बोलो तारा रा रा। मुझे एक्ट तो बहुत बहुत अच्छा लगा और दिया आपके लिए पाजी। क्या बात है, तानसेन का दिया भी जल गया। विनय, आपको भी उतना ही मजा आया? बहुत ज़्यादा मज़ा आया। मैं तो साक्षात पहली बार देख रहा हूँ इन लोगों के जौहर। और कृष्णा जी बहुत ही कमाल के एक्टर हैं आप। एक एक्टर कैसे इम्प्रोवाइज करता है वो देख के मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। रियली नाइस एंड स्पॉन्टेनियस। और बाबा जी आपके क्या कहने, आप कहीं कहीं मुझे पेंटल सर की याद दिला रहे थे। दैट पॉइज एंड दैट काम, बहुत ही कमाल, बहुत ही कमाल। तो इस कमाल के लिए कुछ धमाल मार्क्स भी दे दीजिए अर्चना जी। तानसेन बाबा जी आ जाइए, तानसेन बाबा। दिलेर पाजी, आपने इन्हें क्या दिया? मार्क्स जो मेरे हैं वो इसलिए थोड़ा ज्यादा बड़े हुए हैं क्योंकि बहुत ही बहुत सुर में और बहुत प्यार में गाया लहरी साहब। और आपके लिए बस तानसेन। बहुत बहुत खूब एंड थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। हसी लोक की महाभारत, एक तरफ अर्जुन दूसरी तरफ दुर्योधन, मगर युद्ध शुरू नहीं हो रहा, हो भी नहीं सकता, पता नहीं क्यों। चलिए पता कर लेते हैं। प्लीज वेलकम वीआईपी एज दुर्योधन, सुगंधा एज द सिंगिंग स्टार एंड स्वप्निल एज अर्जुन। कुरुक्षेत्र की इस पावन धरती पर पांडवों की ओर से मैं अर्जुन रामपाल। नाम के आगे रामपाल जोड़ो तो एक्सप्रेशन के साथ साथ लाइनें भी गलत हो जाती हैं। मेरा मतलब है मैं अर्जुन आप सबको प्रणाम करता हूं। अर्चना जी, आपने महाभारत के युद्ध के बारे में तो सुना ही होगा। मैं जानता था ये तुम ही हो, ये तुम ही हो भ्राता भीम। प्रणाम स्वीकार करो भ्राता भीम। चेहरे पर मेकअप लगा लगा के तुम चेहरा चाहे जितना भी छुपा लो भ्राता भीम, लेकिन ये भुजाएं कैसे छुपाओगे। खैर, युद्ध आरंभ हो गया है, लेकिन अभी तक कौरवों की तरफ से दुर्योधन क्यों नहीं आया? अर्जुन, हे पितामह भीष्म की जगह, हे पितामह अर्चना, हे देवादेव दिलेर मंदी, मैं कौरव पुत्र दुर्योधन, आप दोनों के चरणों में मेरा प्रणाम स्वीकार हो। उन दोनों को प्रणाम कर रहे हो और बगल में जो आदमी बैठा है वो क्या युद्ध में कोल्ड ड्रिंक बेचने आया है? मैं इस मानव को नहीं जानता, कौन है ये? विनय पाठक है मूर्ख। विनय पाठक मूर्ख है? मूर्ख। ये विनय पाठक है। सुश्री लारा दत्ता के साथ इनकी एक फिल्म आ रही है। सुश्री, चलो दिल्ली चलो। अबे मूर्ख, ये फिल्म का नाम है चलो दिल्ली। अकेले आए हो? लारा को कोई लारा के नहीं ला रहा है? दुर्योधन, व्यर्थ की बातें ना कर और ये बता कि तू युद्ध के लिए तैयार है? मैं तो कब से तैयार हूँ। अर्जुन तू तैयार है? मैं भी तैयार हूँ अपनी नई गदा के साथ। तुम तो तीर कमान से लड़ते थे ना, ये गदा घुमाना कब सीखा तुमने? कल ही सीखा है, घुमा के दिखाऊं? दिखाओ।
वाह अर्जुन वाह, एक काम और करो, आधा किलो दही लाओ और लस्सी बना दो। दुर्योधन अर्जुन रुको, बंद करो ये महामुकाबला, बंद करो ये महामुकाबला, बंद करो ये महामुकाबला। अबे लोग तो कब से कह रहे हैं लेकिन उस चैनल वाले हैं कि मानते ही नहीं है। ये मानो है कौन जिसने हम लोगों के युद्ध में विपदा डाली है, जिसकी आवाज सुनते ही हो जाए हर गाना ताजा, जिसकी आवाज सुनते ही हो जाए हर गाना ताजा, उस नाचीज को कहते हैं अल्ताफ राजा। ये कहाँ के राजा है? नहीं नहीं, हम कहीं के राजा नहीं, बल्कि हम तो गायक हैं और इस धरती पर, इस ग्राउंड पर यहाँ गाने का शो लिया है हमने, उधार के पैसे लेकर इस ग्राउंड को बुक किया है हमने। तुमने ये ग्राउंड बुक कर लिया तो हम लोग युद्ध वानखेड़े स्टेडियम में जाके करेंगे। भाई साहब, वो समझदार व्यक्ति कहाँ चले गए? अबे तेरी तो ऐसी की तैसी, वो समझदार है और मैं औंगा पोंगा। तेरी वजह से आज महाभारत का युद्ध दोबारा होने जा रहा है। आज तेरे प्राण ना लेकर हूँ तो मेरा भी नाम दुर्योधन नहीं। वासुदेव कृष्ण, मैं दुर्योधन आपके चरणों में अपना शीश झुकाता हूं। हम तुम्हें बस ये कहने आए हैं पुत्र दुर्योधन कि गीता, बाइबल, कुरान, गुरु ग्रंथ साहिब, इन सभी ग्रंथों में यही लिखा है कि अपने से कमजोर पे कभी हाथ नहीं उठाते। और वैसे भी जिस कुरुक्षेत्र में तुम खड़े हो दुर्योधन, वहां सिर्फ हंसी का युद्ध होता है, खुशी का युद्ध होता है। इसलिए हमारी आज्ञा है कि तुम इस मनुष्य के प्राण बख्श दो। जैसी आपकी आज्ञा प्रभु। बहुत बहुत शुक्रिया प्रभु। अर्चना जी, महाभारत युद्ध में अल्ताफ राजा का कॉन्सर्ट, ये बहुत ही अजीब सा कॉम्बिनेशन है, कैसा लगा आपको? स्वप्निल, मैं पहले भी कह चुकी हूँ दैट योर परफॉर्मेंस इज सो सिंसियर। काफी एक्टर्स खो देते हैं सिंसियरिटी को, आप में बरकरार है, उसे बरकरार रखिए। वीआईपी सेम फॉर यू, वो सिंसियरिटी आप दोनों में है। जब आप जोड़ी के तौर पर आते हैं तो आपका जो शटर जब अप होता है तो बहुत खूबसूरत दुकान लगाते हैं आप। और सुगंधा, माई गॉड, अगेन वॉट अ ट्रीट टू वॉच यू। क्या क्या नहीं कर सकती आप इन टोटैलिटी, इट वॉज अ वेरी कंप्लीट एक्ट एंड आई लव्ड इट। थैंक यू मैम, लव। दिलीप पाजी, आपको कैसा लगा? शुरू करूँ स्वप्निल जी से, आप जब भी किसी भी किरदार में आते हैं आपके अंदर एक ऐसी कुछ रूहानी चीज़ आपके साथ कुछ जुड़ती है, मुझे लगता है अलग से, क्योंकि आपको मैं जब स्टेज के अलग देखता हूँ तो बिल्कुल आप डिफरेंट पर्सनैलिटी हो जाते हो, कोई नूर सा चेहरे पर आता है, और ये सच्चाई है ये आपकी खूबसूरती के लिए। क्या बात है, थैंक यू पाजी, मेरी तरफ से भी। थैंक यू अर्चना जी, ऑनर्ड। और वीआईपी जी, आपके तो हम बहुत बहुत फैन हैं। और सुगंधा, आप तो जैसे आपने अल्ताफ भाई का किया, आपने गाना गाया, और वाकई बहुत कमाल। तो हमारे जो स्पेशल गेस्ट है विनय, उनसे भी पूछ लेते हैं उन्हें कैसा लगा। सुगंधा जी, आपका जो अल्ताफ राजा का इम्प्रेशन था वो सबसे यूनिक था, और वीआईपी जी के बारे में क्या कहना, मैं इनके साथ काम कर चुका हूँ और इनको अपने हुनर का इस तरह जौहर दिखाते देख के मुझे बहुत खुशी होती है। थैंक यू वेरी मच। एंड स्वप्निल, एज वी ऑल नो, ही इज़ द मोस्ट पॉपुलर फेस, एंड वट एवर ही डज, जान डाल देते हैं उसमें आप। थैंक यू सो मच। वर्षा जी, इस महाभारत वाले एक्ट को कितने नंबर दिए जाएंगे? नंबर देगी ये, देगी ये 12, वो ज्यादा है, थोड़ा ज्यादा है, इसलिए तानसेन जी आइए नंबर के साथ। दिलीपा जी, आप क्या देंगे? तानसेन आएंगे और बताएंगे क्या दे रहे। तानसेन जी आ जाइए। बहुत बहुत खूब, क्योंकि आप
आपको मिलते हैं 20/20. थैंक यू वेरी मच एंड कॉन्ग्रेचुलेशन. थैंक यू. क्या बताएं, आजकल तो गधे भी बहुत सयाने हो गए हैं. अब इसी गधे पे गौर फरमाइए, चला है अक्कल मांगने, वो भी सीधा अक्कल देवता के पास. तो चलिए देख लेते हैं उसे क्या मिलता है वहां पर. प्लीज वेलकम राजीव ठाकुर एज अक्कल देवता, श्वेता तिवारी एज अक्कल देवता एज वाइफ, एंड कृष्णा एज गधा. अकल देव आ गए हैं. अर्चना, हमें पता चला है कि तुम्हारा चक्कर चल रहा है परमीत के साथ. शर्म आनी चाहिए तुम्हें, शादीशुदा होते हुए एक शादीशुदा मर्द के साथ चक्कर चलाती हो. तुम्हारे बच्चों को पता चलेगा तो कैसा लगेगा कि हमारे माँ बाप आपस में. आज मैं अकल बांटने आया हूँ, मुझसे तुम अकल मत मांगना. दलेर जी, पिछली बार मैंने इनको अकल दी थी, अकल के ऊपर बिंदी लगा के खा गई, कहती अंकल चिप्स अंकल चिप्स अंकल चिप्स. दलेर जी, मैंने आपको कितनी अकल दी थी, किसने कहा आपको शादी करने को. अब 2 मिनट का हंसने के लिए दिल्ली से कॉमेडी सर्कल के सेट पे आना पड़ता है आपको. काहे का अकल देवता है, बेड़ा गर्क हो तेरा. अपने ही बेटे को जिसे ये खुद ट्यूशन पढ़ा रहा था, वो लगातार 5 बार फेल हो गया. वाह, और तुझे क्या चाहिए, लगातार 5 फ्लॉप, बड़ा होके अक्षय कुमार बनेगा. तुझे कोई जरूरत नहीं अपने बेटे को अकल देने की, मैं खुद दे लूंगी. तुझे होगी तो देगी तू अकल. कल समंदर में मैंगो निचोड़ रही थी, मैंने कहा ये क्या कर रही हो, कहती मैंगो शेक बना रही हूँ. देखो अकल देव की बीवी ऐसी मूर्खता करती है. एक बात बता, इतना मैंगो शेक पिएगा कौन, तेरा बाप. बताओ अर्चना, फिर मैं पूछ किसे रहा हूँ, ये तो खुद नींबू निचोड़ के मड आईलैंड का आधा समंदर पी चुकी है. एक शाम टेनिस खेलकर इसको इतनी प्यास लगी, ये पाइप लेके निकल गई, और जहां पर स्ट्रॉ से इसने जाके समंदर पिया, आज उस जगह को राजस्थान कहते हैं. क्या बकवास किया जा रहा है तू है? तुझे क्या लगता है औरतों को दिमाग नहीं होता? अरे औरतों को बहुत अक्ल होती है, और बिल्कुल खोपड़ी में. देखना है देख. ये अकल नहीं होती, ये दखल होती है. ये तो वो चुंबक है जो सामने वाले मर्द की अकल खींच लेती है. क्यों दिलेर पाजी? तुझे क्या लगता है, हैं? औरतें बेवकूफ नहीं है, औरतों के पास ना मर्दों से ज्यादा अकल है. वो तो है ही है, तभी तो मुझसे आधी लाइनें बोल के डबल पेमेंट लेके जाती है. इसे कहते हैं अकल. गलती है हमारी है, गलती हमारी है. हमने मर्दों से पूछा कि तुम घर में रहोगे या बाहर काम करोगे, कहते बाहर काम करेंगे. औरत से पूछा, कहती ना घर में रहेंगी ना बाहर काम करेंगी. अर्चना को देख लो, ना घर में रहती है ना बाहर काम करती है, यहाँ पड़ी रहती है जब देखो. अब अर्चना की तरह मैं भी घर में नहीं रहूंगी, जा रही हूँ मैं, तभी वापस आऊंगी जब तेरी अकल वापस आ जाएगी. बताओ, मुझे मूर्ख बोल रही है. अगर अकल आ जाएगी तो मैं करेले का रस क्यों मंगाऊंगा, मैं 100 में रस पीऊंगा. सारी अकल मेरी जा चुकी है जो मैं तुझे देख रहा हूँ, फिर भी मेरे पास लोग अकल मांगने आ जाते हैं. अकल देव, मुझे थोड़ी सी अकल दे दो, सारी दुनिया मुझे गधा गधा कहती है. वो तू सचमुच में गधा है, लेकिन तुझे कब पता चला कि तू गधा है? क्योंकि मुझ में अकल नहीं है, क्योंकि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ. नहीं नहीं, पढ़ा लिखा तो लैरी भी नहीं है. वो बेचारा तो इतना अनपढ़ है, इतना अनपढ़ है, वो तो चैनल का लोगो भी नहीं पढ़ पाता, किसी भी चैनल में चला जाता है. लेकिन अकल उसमें इतनी ज्यादा है, वापिस वहीं आता है जहां अर्चना बैठी होती है. कल तो टीवी में जलवा फिल्म देख के कह रहा था, यार हमारे एक्ट गंदे हो रहे हैं, इसका मतलब अब टीआरपी के लिए जजेस को ऐसे कपड़े पहनने पड़ेंगे. मुझे अकल दे दो. अकल तो हमारे पास भी नहीं है क्योंकि स्टॉक खत्म हो चुका है, लेकिन फिर भी तुझे उधार मांग के दे देते हैं. हेलो सुरिंदर, तुम तो यूज करते नहीं हो, थोड़ी देर के लिए हमें उधार ही दे दो.
कितनी अच्छी अकल सुरिंदर, हमारे तो जूतों में धोती अटक गई है इसको देख। ये अकल हमने कब दे दी तुझे? और तूने इसके रैपर भी नहीं उतारे, उसने तुझे कभी यूज नहीं किया? नहीं, एक बार छठे माले से कूदने जा रहा था, मैंने उससे बुला, रहे क्या कर रहा है, तो ये कहता है पाजी अगर उड़ना सीखना है तो रिश्ता लेना पड़ेगा। ओहो, ये तो ऐसी बातें करता रहता है, इससे बुरा बिल्कुल मत मानिए, पंखे को बोल रहा था, सारी रात घूमता रहता है, अगर पुलिस पकड़ के लेगी तो मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं। अकल देव, अरे बेसियां करनी बंद करो, मुझे ये वाली अकल दे दो। ये अकल तो मुझे बड़ी मुश्किल से मिली है, तुझे कैसे दे दूं मैं? हाय, इतनी सेक्सी अकल, कोई पोज ही बना दे हमारे लिए। ये सचमुच में अकल है, 10 नंबर वाला पोज बना दिया आते ही उसने। दलेर जी सिर्फ आपके लिए। मुझे चाहिए ये अकल। अबे चुप गधे, अर्चना मैंने डिसाइड कर लिया है, मैं उसी के पास जाऊंगी जिसके पास बहुत कम अकल हो। इसका मतलब है तू वापस सुरेंद्र के पास आई? नहीं नहीं, मैंने डिसाइड किया है कि मैं उसके पास जाऊंगी जिसके पास बहुत सारी अकल हो। मेरे पास है बहुत ज्यादा अकल, अकल देव हूँ मैं। अच्छा हा? बताओ दुनिया के मैप में इंडिया कहाँ है? स्विस बैंक में है। वाह वाह, क्योंकि हमारा सारा धन तो वहीं पर पड़ा हुआ है, आप स्विस बैंक का नंबर बुलाइए, वहां पर एसटीडी कोड इंडिया का ही लगता है। ऐसा क्यों? क्योंकि हम अपने नेता के पीछे लगे रहते हैं, अपनी अकल का यूज ही नहीं करते। हे भगवान, मतलब इन दोनों के सिवा पूरे दुनिया को मेरी जरूरत है, पूरा भारत मुझे चाहता है। नहीं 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 नहीं, तुम भूल रही हो तुम अकल किसकी है। जब ये अकल इनके पास आएगी तो ये भी कुत्ते को देख के बोल रहे होंगे, अरे इतना छोटा घोड़ा, तुझ पे क्या अर्चना बैठ गई थी। और अगर ये अकल मेरे पास आ गई तो मैं मंदिर में जाके दूसरे लोगों के लिए मन्नतें मांगूंगा। हे माता रानी, अगर इस बार मुझे 10-10 नंबर मिल गए तो अर्चना नंगे पांव तेरे मंदिर में आएगी। जब ये अकल दलेर जी के पास आएगी तो आज ये माइक में हेलो हेलो बोलते हैं तो कल को भैंस की पूंछ पकड़ के बोलेंगे हेलो हेलो हेलो। और जब ये अकल अर्चना के पास आएगी तो दुनिया बदल जाएगी, क्योंकि ये गरीबों के लिए लंगर लगाएगी, और जैसे ही इसे रोटी की याद आएगी गरीबों को लाते मार के सारा लंगर खुद खा जाएगी। अकल फाइनली किसको मिलेगी अर्चना जी? श्वेता, वेरी वेल डन, आई थिंक यू वर लुकिंग सो ऑसम विद दिस प्लास्टिक रैपर ऑन योर लेग्स। राजीव, बहुत अच्छा था ये एक्ट, एंड कृष्णा यू डिड वेरी वेल, ऑल इन ऑल अ वेरी एंटरटेनिंग एंड वेरी होलसम एक्ट, वेरी नाइस। दिलेर पाजी, आपको भी लगा ये कंप्लीट एक्ट? इन दोनों को सेट पे किया जाए तो श्वेता बहुत बहुत अच्छी लगती है। ये जो सिर्फ दिया है ये आपकी खूबसूरती के लिए। हमारे स्पेशल मेहमान है विनय। विनय, आपको कैसा लगा? राजीव जी के बारे में क्या कहना, आप इतने वर्सेटाइल हैं, आपको कितने सालों से देखता आ रहा हूं मैं। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। श्वेता जी, कौन सा ऐसा गधा है जो आपको देख के अपनी अकल ना खो दे? एंड इट्स एन ऑनर टू सी यू ऑन दिस स्टेज, थैंक यू सो मच। वर्षा जी, कितने नंबर दिए जाएंगे इन्हें? नंबर देने से पहले मैं ये तानसेन का दिया आप तीनों के लिए, बहुत अच्छा, वेरी नाइस। तानसेन जी आ जाइए नंबरों के साथ। 9 points. दिलेर पाजी, आप कितने नंबर लिखेंगे इनकी किस्मत में? तानसेन। 8 points. Thank you very much and well done. Thank you. तो ये थे हमारे आज की महफिल के चमकने वाले रत्न। हमारी बाकी के 4 रत्न जगमगाएंगे कल के एपिसोड में, ओनली ऑन डाबर बबूल प्रेजेंट्स कॉमेडी सर्कस के तानसेन, जहां आज की तरह हमारे साथ होंगे हमारे स्पेशल गेस्ट विनय पाठक। फॉर मोर अपडेट्स सब्सक्राइब टू आवर चैनल, क्लिक द शो लिंक्स एंड एंजॉय वॉचिंग द वीडियोज़।